हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज बताने वाला हूँ हनी टच डाबर हनी टच सिरप के बारे में। ये डाबर हनी टच सिरप क्या है, इसको कैसे पीना है, ये किस तरह से काम करता है, इसका रेट क्या है, प्राइस क्या है, ये कहाँ मिलेगा, ये कैसा सिरप है, इन सारे चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। हनी टच डाबर कंपनी बनाती है। ये बहुत अच्छा सिरप होता है, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। और इस सिरप की जानकारी चाहते हैं अच्छे से, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। ये डाबर हनी टच सिरप एक आयुर्वेदिक सिरप आती है। ये आयुर्वेदिक सिरप है, बहुत अच्छा सिरप है। इसको आप कफ के लिए भी यूज कर सकते हैं, सूखी खांसी के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसमें मिला क्या क्या रहता है, इसका कंपोजिशन मैं बताने वाला हूँ। हनी टच एक आयुर्वेदिक सिरप होता है। इसमें तुलसी, मुरैठी एवं वनस्पति की गुणवत्ता से ये युक्त होता है। ये खांसी में बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन काम करता है। अगर आपको खांसी, सुरहरी खांसी हो, ब्रोंकस खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, खांसते खांसते उल्टी हो जा रही हो, खांसते से आपके सीने में दर्द होने लग रहा हो, इन सभी चीज़ों में ये खांसी की सिरप बहुत अच्छी काम करती है। इसको पीना कैसे रहता है मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। इसको आपको पीना रहता है इस ढक्कन से, दो ढक्कन 3 टाइम, सुबह, दोपहर, शाम लेना रहता है। इसको पीने के बाद से पानी का यूज नहीं किया जाता है। इसको पीने के आधे घंटे बाद या 20 मिनट बाद आप पानी पी सकते हैं। ये खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। इसका मार्केट में प्राइस आता है 99 रुपीज़। ये आपको हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। ये आयुर्वेदिक सिरप है। ये बहुत अच्छा खांसी का सिरप आता है। मैं ऐसे और भी वीडियो लेके आता रहता हूँ। अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।